ओके बेटा, ओपन योर बुक फॉर इंग्लिश। आज हम क्या करेंगे? टुडेज टॉपिक साउंड्स ऑफ ए। आज का हमारा क्या टॉपिक है? साउंड्स ऑफ ए। अब देखो बेटा, ये कल हमने क्या किया था? साउंड्स ऑफ ए की स्पेलिंग्स की थी, जो हमने नोटबुक में आपको राइट करवाई थी। अब देखो बेटा, ये कौन कौन से साउंड्स ऑफ ए? B-A-T बैट, C-A-T कैट, F-A-T फैट, H-A-T हैट एंड M-A-T मैट। अब आपको यहाँ पे क्या करवाया गया था? साउंड्स ऑफ ए की स्पेलिंग। आज हम आपको क्या करवाएंगे? कंप्लीट द वर्ड। जो इन स्पेलिंग के बीच में जो हमने ए यूज किया है ना बेटा, वो हमने यहाँ पे राइट नहीं किया है, ये आप लोगों को राइट करना है। ठीक है बेटा? अब देखो यहाँ पे बी किसकी स्पेलिंग है? ये बी डैश टी। तो यहाँ पे हम लोग क्या राइट करेंगे? ए। तो यहाँ पे ये क्या बन जाएगा? B-A-T बैट। नेक्स्ट देखो, ये किसकी स्पेलिंग है? कैट की। अब कैट की स्पेलिंग अनकम्प्लीट है ना, अब हम लोग यहाँ पे क्या राइट करेंगे? ए राइट करेंगे। तो ये स्पेलिंग क्या हो जाएगी? कंप्लीट हो जाएगी। फिर ये क्या किसकी स्पेलिंग बन गई? C-A-T कैट की। ओके बेटा? नेक्स्ट देखो, F-A-T फैट। फैट मीन्स मोटा। नेक्स्ट देखो, H-A-T हैट। हैट मीन्स होती है टोपी। M-A-T मैट। मैट भी होती है चटाई। अब हमने यहाँ पे क्या किया है? ए का यूज किया है, जिससे इन स्पेलिंग को हमने कंप्लीट किया है। ओके बेटा? B-A-T बैट, C-A-T कैट, F-A-T फैट, H-A-T हैट एंड M-A-T मैट। अब बेटा देखो, आप लोगों को क्या करना है? अपनी इंग्लिश की नोटबुक में पहले तो साउंड्स ऑफ ए करना है, नेक्स्ट उसके बाद हमें क्या करना है? कंप्लीट द वर्ड। ये आपको अपनी इंग्लिश की नोटबुक में राइट करना है। ओके स्टूडेंट्स? अब देखो, आज हम लोग क्या करेंगे फिर अपनी बुक में? लेसन नंबर 11। अब ओपन करो बेटा अपनी नोटबुक। ओपन योर बुक। लेसन नंबर 11। फिल इन दी ब्लैंक्स विथ वोवल्स ए। रीड एंड रीड लाउडली। हमें क्या करना है? इसे रीड भी करना है और इसमें राइट भी करना है। अब आप लोग मेरे साथ साथ इसे राइट करो और पीछे पीछे बोल